रुहंतु सतर्क। आज 7 जिल्ला रे प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना। लघुचाप प्रभाव में राज्यर एकाधिक जिल्ला रे लगाण वर्षा जारी रही। आज मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। विशेषकर पश्चिम और दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा कारण भूस्खलन घटुथिबा बेले गतकाली मालकानगिरी जिल्लार बायापड़ा घाटी में भूस्खलन जोगु 19 रु अधिक गाँ बाह्य जगतरू विच्छिन्न हो जाइछि। फल दुर्गम अंचल में बढ़ी जाइछि दुर्दशा। आज मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। बलांगीर, बरगढ़, नुआपड़ा, कलाहांडी, बौद्ध, सुवर्णपुर एवं संबलपुर जिला को पानीपाग विभाग ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि। सेहिपरि मालकानगिरी, कोरापुट, कंधमाल, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, अनुगुल, कटक एवं ढेंकानाल जिला को मध्य येलो वार्निंग जारी होइछि। सेपटे आसंता 24 तारिख में आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबो बोली पानीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। प्रबल वर्षार संभावना थिबारु केउठी भूस्खलन तो आउ केउठी जोगाजोग विच्छिन्न मध्य होई पारे। संभाव्य स्थिति को देखि पानीपाग विभाग और राज्य सरकारक पक्षरु सतर्क जारी करा जायछि।